नमस्कार सर, नमस्कार, वेलकम जी। नमस्कार जी, नमस्कार सभी को। स्टार्ट सर। हाँ जी, गुड मॉर्निंग टू एंड ऑल प्रेजेंट हियर, रिस्पेक्टेड प्रोफेसर इन चार्ज सर, ऑल माय कलीग्स एंड पार्टिसिपेंट्स। टुडे वी आर हियर टू नो अबाउट द वर्किंग ऑफ नेशनल कमीशन फॉर द शेड्यूल कास्ट। द नेशनल कमीशन फॉर द शेड्यूल कास्ट इज अ कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी। It is established to provide safeguard against the exploitation of scheduled caste and the Anglo-Indian communities, to promote and protect their social, educational, cultural, and economic interests. Special provisions are made in the Constitution. Article 338 of the Constitution talks about national commissions for the scheduled caste. To enlighten us more on this topic, we have with us the chairman of the National Commission for the Scheduled Caste, Shri Vijay Sampla ji. I welcome you, sir, on the behalf of Campus Law Center. Namaskar ji. The honorable chairman, sir, has started his career from grassroots level as the sarpanch of the Sopi village panchayat in Jalandhar district of Punjab. Sir held various key positions in Punjab, including the state president of Punjab BJP. Sir was also the central minister in Ministry of Social Justice and Empowerment, Government of India, from 2014 to 2019. Sir was also the member of parliament from the Hoshiarpur district of Punjab in 16th Lok Sabha. This is fourth time sir is delivering lecture in University of Delhi. I am extremely thankful to you, sir, out of your busy schedule, where there are a lot of hearings going on in the commission, you spare time for us. And you are here for this lecture. Thank you, sir. I would also like to introduce Professor Dr. Raman Mittal, sir. Professor Dr. Raman Mittal, sir, is the professor in charge of the Campus Law Center. Prior to this, sir was also head and dean, Faculty of Law, University of Delhi. Sir has authored and edited various books, particularly in the IPR, and has published uncountable number of articles in the Journal of Repute. Sir has also so far worked in 6 major projects and was also the gold medalist in LLM from Punjab University. Sir has visited various universities across the nation in the capacity of academic visitor. Thank you, sir, for coming to this program. Now I would request our professor in charge, sir, Professor Dr. Raman Mittal, to welcome our guest. Over to you, sir. Most respected Shri Vijay Sampla ji, dear colleagues, dear students and friends, we have gathered today to listen to Sri Sampla ji, who is well-known champion for the cause of equality and freedom. It is my proud privilege to welcome him, sir. Freedom and equality are the twin factors which are most important in the growth of any human being, and hence they are important for the growth of society as well. There are things that are not within us. We are not born with them. So we need to work hard to get them. For example, money, power, respectability. Because nobody says that every child is born with money. Every child is born with political power. Every child is born with respectability. Nobody will say that. These things have to be earned. Similarly, freedom and equality have to be achieved by the society. Of course, they are promised by the Constitution, but that is the first step. They are hidden, they are potential, they are dormant. They have to be made dynamic, they have to be made to grow, to become a reality. They should be brought to flower and fruition. And for that, National Commission has played and continues to play a very significant role. We are extremely beholden to Shri Vijay Sampla ji for having agreed to speak to us and our students on the role played by the commission. Thank you very much, sir. Over to you, sir. We look forward to the enlightening views that you have on the working of the commission. Thank you very much. Thank you so much, Raman sir, to welcome address. Now I request our chief guest, Shri Vijay Sampla ji, to kindly address the meeting. Over to you, sir. Namaskar. Dhanyawad, Ashish Nangal ji, aur hamare bahuti sarkar ji, रमन मित्तल जी और बाकी सभी कैलिटीज एंड स्टूडेंट
सबको मेरा धन्यवाद और ये मेरा सौभाग्य है कि आप सबके आज इस शनिवार में दर्शन भी करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। आज जो विषय मुझे दिया गया है कि नेशनल कमीशन के काम क्या है, कैसे करता है और इसका रोल क्या है, क्योंकि नेशनल कमीशन जैसे आपको पहले बताया कि ये संविधान की 338 धारा के तहत इसका गठित किया गया है और ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है और इसका मुख्य रूप से जो काम मैं समझ पाया हूँ या बाकी इसमें देखने के लिए कि एक तो मुख्य रूप से काम रहता है कि जो हमें गवर्नमेंट हमारी योजनाएं बनाती हैं वो योजनाएं चाहे केंद्र सरकार बनाती हैं चाहे वो प्रदेशिक प्रदेश सरकारें बनाती हैं और चाहे कोई पीएससी वगैरह या दूसरी कॉर्पोरेशन या कंपनी में बनाती हैं, वो जो योजनाएं बनाती हैं उन सभी योजनाओं का सही से क्रियान्वित हो और उसको देखना है। और दूसरे नंबर पर जो समाज में एट्रोसिटी हो रही है, अत्याचार हो रहे हैं, भेदभाव हो रहे हैं, उन घटनाओं को ना हो उसके लिए भी काम करना है, मगर अगर कहीं घटनाएं घटती हैं तो उसमें से ये देखते हो कि ये अन्याय हुआ है या नहीं है, अगर अन्याय हुआ है तो उनको न्याय दिलवाना, ये मुख्य रूप से हमारा काम है। और सरकार के जितने विभाग हैं वहां पर भी जितने कर्मचारी हैं उन सभी कर्मचारियों का कि गतिविधियां में काम करते समय उनके साथ भी कहीं भेदभाव ना हो, ये सब भी देखना हमारे इस कमीशन का काम मुख्य रूप से रहता है। और जब ये सब काम देखते हैं तो तीसरा जो सब है कि आगे और क्या इसमें हो सके कि जिसमें हम सुझाव सरकार को दें कि सरकार भविष्य में कुछ अपनी योजनाओं को तैयार करते समय उन रिकमेंडेशंस को भी जो है ध्यान में रखते हुए अपनी योजनाएं बनाएं। और ये सब करने के लिए हमें बहुत सारी संस्थाओं के साथ भी उनके अनुभवों को भी शेयर करना होता है, साथ में जैसे आज आप सबके बीच में शामिल होने का भी मौका मिला, ऐसे स्टूडेंट्स के साथ, फैकल्टी के साथ, रिसर्चर के साथ भी बैठकर इस पे हम और क्या बेहतर कर सकते हैं उनके अनुभवों को भी लेना होता है। सामाजिक या प्रशासनिक जितनी भी ऐसी वेलफेयर संस्थाएं हैं, एम्प्लॉयज की हैं या समाज में काम करते हुए जो काम कर रही हैं उनके वेलफेयर के लिए, और बहुत सारी, जरूरी नहीं कि ये एससी के लिए, बहुत सारी जनरल कैटेगरी के लोग एससी वेलफेयर के लिए काम करते हैं, उनके भी अनुभव को लेकर आगे उसमें से उनके अनुभव का जो हम निचोड़ कह सकते हैं उसको अपनी सुझाशन के रूप में सरकार को दें ताकि वो अपने ये अपनी भविष्य में योजनाएं बनाते समय ये इन चीज़ों का ध्यान रखें ताकि और उन्नति हो सके और जिस मकसद के लिए हम ये काम कर रहे हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि ताकि गरीब जो है वो भी अमीर के बराबर पे सम्मान खड़ा हो सके। और हमारे जो पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी को जहाँ तक मैंने पढ़ा है तो उन्होंने भी कहा है कि अगर पंक्ति में खड़े हुए आखिरी व्यक्ति तक जब तक हम उनके ऊपर उनके उत्थान की बात नहीं करते तब तक देश का जो विकास, किसी भी देश का विकास नहीं हो सकता। उस दृष्टि से भी अगर कहें तो कमीशन काम करता है। दूसरा, पंडित दीनदयाल जी का एक और मैं कोट करता हूँ कि उन्होंने कहा कि अगर कोई व्यक्ति कहीं खाई में गिर जाता है तो उसको निकालने का क्या तरीका, तो निकालने का तरीका तो यही है कि जो खाई में गिर चुका है वो अपना जोर लगा के अपना हाथ ऊपर की ओर करे और ऊपर उठने की कोशिश करे।
और जो बाहर खड़ा है उसको निकालने की कोशिश करा है, वो जितना झुक सकता है झुक कर उसको निकाल कर पकड़ के बाहर खड़ा कर दे ताकि वो समानता अपनी बन जाए। तो ये सब इन चीजों का मकसद अगर देखा जाए तो इनकी बुनियाद, कमीशन की बुनियाद जो है वो यही है। क्योंकि हम जो देखते हैं कि बहुत सारी जब काम करते हैं तो समाज में अलग अलग तरह की भ्रांतियां होती हैं, कहीं ये होता है कि कमीशन ये जनरल कैटेगरी के ऊपर डंडा जलाने के लिए रखा हुआ है, कहीं ये अलग अलग की धारणाएं होती हैं। मगर जो हमारा काम है, हमारा काम ना तो किसी पे डंडा चलाने का है, ना किसी के साथ वो अलग से इसका दुरुपयोग करने के लिए नहीं होता, ये वहाँ है जहाँ कहीं भी समाज के लोगों से डिस्क्रिमिनेशन होता है, उस डिस्क्रिमिनेशन को, उस भेदभाव को के साथ जो उनके साथ अन्याय हुआ है उनको न्याय दिलाने के लिए ये काम करने के लिए इसका मेन रूप से मकसद से काम करता है। अभी मैं अगर देखूं तो ये पिछले 6 महीने से मैं इस कमीशन में बहुत सारे ऐसे केस आए कि जिनमें इतना प्रताड़ित किया जाता है और उनसे जब पूछते हैं तो उसका बेस क्या है तो बेस जो है वो कहीं कुछ नहीं नजर आता, और कहीं तो एक बहुत ऊपर के अधिकारी नीचे के अधिकारी से इसीलिए भेदभाव कर रहे हैं कि वो अनुसूचित जाति से। ये एग्जांपल की मैंने 6 महीने के अपने एक्सपीरियंस को कह रहा हूँ कि यहाँ तक भी है कि भी बहुत बड़े अधिकारी जो है छोटे अधिकारी को चलो धूप में बैठो आप सारा दिन काम नहीं करोगे, आपको लंच ब्रेक में खाने की छुट्टी नहीं मिलेगी, ऐसे केस भी आते हैं। और अभी अभी तो इसी 15 अगस्त में मध्य प्रदेश का एक अखबारों में सभी ने पढ़ा भी होगा तो ये केस भी आया है कि एक सरपंच है गांव का और वो 15 अगस्त को मुखिया सरपंच का वो अगर झंडा फहराता है तो पंचायत सेक्रेटरी जो उसी के मुतहत होता है उसका सेक्रेटरी होता है वो इसलिए आके सरपंच की पिटाई कर देता है कि वो अनुसूचित जाति के होते हुए उसने मेयर से आने से पहले उसको झंडा कैसे फहरा दिया। यानी एक ऐसी आज भी कहीं बहुत जब हम यूनिवर्सिटी के विद्यार्थियों से जब शहर के प्रमुख लोगों से बोलते हैं तो बहुत सारी समस्या उनको जिक्र करते हैं तो वो कहते हैं नहीं नहीं ऐसा समय आज का समय नहीं है, ये पुराने समय की बात कर रहे हैं और पुराने समय में ऐसा होता होगा मगर आज नहीं। मगर मुझे हैरानी होती है जब यहाँ पर मैं ऐसे केसों को भी देखता हूँ कि भाई ये इस तरह की सोसाइटी के लोग भी ऐसा सोच सकते हैं, ये बड़ा दुर्भाग्य। अगर मैं एग्जांपल दूँ तो पंजाब के भी, मैं पंजाब से संबंधित हूँ तो पंजाब में भी बहुत सारे आपके धारणा ये होगी कि पंजाब में कहीं भी कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होता है। और जब से मैं भी इसी का धारणी था कि क्योंकि मैं तो शहर में रहता था मुझसे कभी ऐसा कहीं मुझे सामना नहीं करना पड़ा, बचपन में करना पड़ा ठीक है वो तो पुराने समय की बात है आज में नहीं, मगर वहाँ पर भी ऐसे स्थान है कि किसी को गुरु ग्रंथ साहब अपने घर में नहीं लेके जा सकते, आप गुरुद्वारा में भी नहीं जा सकते, आपके लिए अमृत छिकवाने के लिए अमृत जो उनका अमृत पान होता है उसके लिए अलग से बर्तन होंगे। ऐसी जब घटना सुन के मुझे भी हैरानी हुई क्योंकि मैं कभी ये धारणी था कि ऐसा डिस्क्रिमिनेशन नहीं होता, मगर अभी जो घटनाएं हमारे सामने आ रही हैं तो वो इतने आ रही हैं कि डिस्क्रिमिनेशन समाज में हो रहा है मगर उनकी पुलिस में कोई सुनवाई नहीं हो रही। और मेरा ख्याल पूरे देश में लगभग 6 महीने में 150-200 केस के करीब हमने ऐसे होंगे जिसमें उनके साथ अत्याचार हुआ, मारपीट हुई, रेप तक हो गए मगर कोई FIR दर्ज करने वाला नहीं था और जब यहाँ पर हमने बुलाया तो सब कुछ हो गया। और ऐसा तो अगर दिल्ली में ऐसी हो तो ये और भी हैरानीजनक, क्योंकि बाकी तो हम कह सकते हैं कि पीछे पिछड़ा एरिया है, दिल्ली पिछड़ा एरिया नहीं कह सकते, दिल्ली सबसे ज़्यादा फॉरवर्ड हम अगर मानते हैं तो ऐसे स्थानों पर भी अगर ऐसा होता है तो ये आज कमीशन का ये काम उनके इंटरवीनेंस से हो रहा है। कहीं ना कहीं अगर उनको पता है कि ये अगर हमारे पर नहीं करेंगे तो वो हमें करने के लिए हमें प्रेशर डालने के लिए कमीशन है, मगर उसके बावजूद भी अभी भी ऐसा डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, ऐसे अत्याचार हो रहे हैं और घटनाएं तो बहुत सारी हैं। अभी ये
मैं बंगाल में गया। बंगाल में आपने देखा कि चुनाव बहुत किस तरह से उनके रिजल्ट आने के बाद कैसे हालात बने। देखिए सरकारें हर प्रदेश में आती हैं जाती हैं, हर 5 साल में हम देखते हैं कि सरकार नए चुनाव आए और एक सरकार गई दूसरी आई या कई बार दोबारा रिपीट हुई, ऐसे बहुत सारी घटनाएं देखी, मगर कहीं भी आगजनी की घटनाएं नहीं देखी थी, अत्याचार मर्डर और रेप की इसमें नहीं देखा था। मैं बंगाल में गया और सबसे ज्यादा पीड़ित अगर कोई हुआ तो वो अनुसूचित जाति के लोग थे। ऐसा मुझे देखकर हैरानी होती है, सुनकर हैरानी होती है कि आज के इस युग में, इस समय में भी, इस आधुनिक समय में भी ऐसा हो रहा है। और वहां पर बाजार के बाजार तबाह कर दिए, मैं खुद अपनी आंखों से देख के आया हूँ, और मर्डर हो गए, कोई FIR नहीं है, रेप हो गए, कोई FIR नहीं है, और यहाँ तक कि मेरे पास अभी तक 20 के करीब रेप के केस हैं, 25-30 मर्डर के केस हैं, FIR नहीं थी, मेरे जाने तक एक भी केस की FIR नहीं थी, और जबकि मेरे पास तब 3000 कंप्लेंट्स वो 10 दिन के बीच में आई थी। और जब मैं वहाँ पे गया और मैंने देखा और मैंने अधिकारियों से जब बात कही ये, तो मैंने जो बात उनसे कही तो वो मैं आपसे भी शेयर करना कि मैंने ये अपने पूर्वजों से सुना था कि जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान बना था तो कैसी कत्लो गैरत हुई थी, तो ऐसा मंजर उनसे सुना था, ऐसा मैं जो बंगाल में देख रहा। मगर एक तब ये था कि वहाँ पर तो गवर्नमेंट शेल्टर कैंप बना रही थी और यहाँ पर जो गवर्नमेंट के ही लोग, सत्ता पक्ष के लोग ही ये कर रहे हैं तो शेल्टर कौन देगा। और ऐसे जो बिहार में आपने पूर्णिया का अभी सुना होगा और बहुत सारी घटनाएं ऐसी जिसमें हमने देखा है। और अगर मैं कहूँ कि एम्प्लॉयज की भी बहुत सारे ऐसे भी हैं कि एक पोस्ट पे आदमी प्रमोट होने के लिए आगे बढ़ रहा है मगर उसकी आगे जो प्रमोशन के लिए उसको सीट मिलनी है वो पोस्ट ही खत्म कर दी। क्यों? क्योंकि वो ना चल जाए। और ये जब हमारी इंटरव्यून के बाद वो पोस्ट भी रिस्टेट की गई और उसको प्रमोट करके किया गया, आज वो रिटायर हो गया। मगर ये अगर इंटरव्यून नहीं करते तो आज कहीं ना कहीं ऐसा हो रहा है। अगर बहुत सारे हॉस्पिटल्स हैं जहाँ मानवता के लिए हम काम कर रहे हैं, मानवता अगर कहें कि भगवान का दूसरा रूप डॉक्टर हैं, तो वहाँ पर भी अगर ऐसा काम हो रहे हैं कि अत्याचार हो रहे हैं और हमारे बहुत सारे ऐसे केसेस में हमारे इंटरवीन करने के बाद वो थोड़ा सा उनको राहत मिली है। सो मेरा इसमें यही है कि अभी जहाँ तक बहुत सारे सुझाव इसमें देने के बाद हम अपने बहुत सारे साथियों की मदद कर सके, मगर बहुत सारे लोग आज भी हम पर पहुँच नहीं कर पा रहे, तो ये थोड़ा सा समस्या हमारी जरूर है। मगर जहाँ तक आज कमीशन की काम की बात है तो उसमें ये जो सब काम करते हुए हमें आगे बढ़े। और मैं जब से यहाँ पर आया हूँ तो मैंने तो देखा है कि भी यहाँ पर जितनी सिटिंग मैं दे रहा हूँ और पूरा दिन बैठने के बाद भी ये लग रहा है कि काम तो कुछ हुआ ही नहीं है, क्योंकि सुबह 10 बजे से लेके रात को 8 बजे तक यहाँ पे ऑफिस में बैठने के बाद भी काम इतना है कि जितना भी, यानी मेरा कहने का मतलब समस्याएं इतनी बड़ी हैं, जितनी बड़ी समस्याएं उस तरह के अभी अगर मैं कहूँ तो मेरे पास साधन संसाधन नहीं है जितनी मैन पावर इसके लिए चाहिए, और फिर भी जितनी है उसके लिए हम पूरी तरह समर्पित भाव से काम कर रहे हैं। और मैं आप सबके माध्यम से भी ये भी कहूँगा कि कहीं आपके क्योंकि शिक्षण संस्थानों में भी ऐसी घटनाएं नहीं हो रही, ऐसा नहीं है, बहुत सारी शिक्षण संस्थाओं की, एक यूनिवर्सिटी बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है साउथ की है, और क्योंकि मैं यहाँ पर उस नाम नहीं कोट करूँगा, मगर जब मैंने उसमें देखा कि एक ऐसी प्रोफेसर है और उसको एक नालो साल में इतना टॉर्चर किया, मेरा 129 मीमो ही थमा दी गई, और एक मीमो के बाद एक साल में अगर 129 मीमो संभाल उसको थमा दी गई हुई तो आप समझ सकते हैं उसको सस्पेंड करने के लिए कर दिया गया, उसके ऊपर उसकी इंक्रीमेंट रोक दी, कितना कुछ हुआ। मगर अगर एक प्रोफेसर है, वो असिस्टेंट एसोसिएट प्रोफेसर है, अगर उसके उस लेवल के अधिकारी और कर कौन रहे यूनिवर्सिटी के बड़े अधिकारी, मतलब
रजिस्ट्रार, वाइस चांसलर, ऐसे लेवल पे हो रहा है। तो एक पढ़ा लिखा वर्ग भी आज भी उस में अभी तक उस दलदल में फंसा हुआ है। उस फंसे हुए दलदल में से निकालने के लिए आप सबके से मैं अपील कर सकता हूँ, पूरे देश के लोगों से अपील कर सकता हूँ कि इस दलदल से निकलने के लिए हम ये तो पहले तो ये सोचते थे कि जो रूढ़िवादी हैं, अनपढ़ हैं, पिछड़े हैं, उनमें ऐसा होगा। अगर अगर किसी यूनिवर्सिटी के बड़े बड़े लोग पढ़े लिखे भी इस दलदल में फंसे हुए हैं तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं मनों में कहीं इसकी जिसकी जरूरत इस सबको साफ करके आज समाज को सभ्य समाज बनाने की कोशिश करनी चाहिए। और डॉक्टर अम्बेडकर जी ने तो ये सिर्फ इसलिए उसको रिजर्वेशन के प्रावधान दिया कि जो पिछड़ गया है उसको आगे बराबर पर खड़ा करने के लिए इसमें समानता लाएं और समरस समाज बनाएं और समरसता की ओर चलते हुए समरस समाज को बनाएं, यही मकसद है। और इसी मकसद के साथ मैं आप सबके अपील करता हूं कि हम इस देश में समरस समाज बनाने के लिए जो हमारी कहीं ना कहीं मानसिक जो अभी बुराइयां फंस गई हैं, क्योंकि जैसे स्वच्छ भारत की बात कही थी प्रधानमंत्री जी ने तो तब एक बात स्पष्ट कर आया था कि स्वच्छता सिर्फ यही नहीं है कि सड़क को साफ करना, स्वच्छता है कि गंदगी को समाज को साफ करना। और गंदगी सिर्फ सड़क पर ही नहीं है, गंदगी हमारे सामाजिक ढांचे में भी है, गंदगी हमारे राजनीतिक व्यवस्था में भी है, प्रशासनिक व्यवस्था में, हमारी मानसिकता में भी बहुत सारी गंदगी जो फंसी हुई है, उन सबको साफ करके स्वच्छ भारत बनाना है। और स्वच्छ भारत से जो है स्वस्थ भारत बनाना है, स्वच्छ से स्वस्थ भारत, और स्वस्थ भारत जब होगा तभी समर्थ भारत होगा, क्योंकि स्वस्थ व्यक्ति ही स्वस्थ सोच सोच सकता है और स्वस्थ सोच से ही स्वस्थ नीति बन सकती है और स्वस्थ नीति ही भारत को समर्थ बना सकती है। और इसीलिए प्रधानमंत्री जी ने जो स्वच्छता अभियान शुरू भी किया था उसमें अगर देखें तो स्वच्छ से स्वस्थ और स्वस्थ से समर्थ भारत बनाना है, और इस सब के लिए हमें समरस भारत बनाना है, समरसता पे काम करते हुए समरस भारत बनाना है। और इसी अपील के साथ आपके माध्यम से पूरे देशवासियों को मैं अपील करता हुआ अपनी वाणी को विराम कर देता हूँ। जय भीम, जय भारत, जय। थैंक यू सर फॉर एनलाइटनिंग अस विद योर वर्ड्स ऑफ विजडम एंड शेयरिंग योर प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस। ऑल्सो थैंक यू सर फॉर गिविंग अस द न्यू डायमेंशंस ऑफ द स्वच्छ भारत। नाउ द फ्लोर इज ओपन फॉर द क्वेश्चन। Sneha Yadav ma'am, you can unmute your mic and you can ask the question. गुड मॉर्निंग सर, थैंक यू फॉर सच एन एनलाइटनिंग सेशन। बहुत अच्छा था, सुन के बहुत अच्छा लगा सर। मेरे दो सवाल हैं, एक्चुअली एक सवाल दूसरे सवाल से लिंक्ड है। जब कमीशन काम करता है क्या हम एनजीओ के साथ टाई अप होके काम करते हैं? और अगर आंसर है येस कि हम टाई अप होके काम करते हैं तो आजकल एनजीओ की वर्किंग में भी थोड़ी प्रॉब्लम है, वहां भी करप्शन हैज सर्कुलेटेड इन, तो वहां भी करप्शन है, तो कैसे हम पता करते हैं कि कौन सा एनजीओ सही है, उसके साथ हम काम कर सकते हैं, किसके साथ नहीं कर सकते, इसके लिए कोई मैकेनिज्म है सर? देखिए, इसमें एनजीओ कौन सा काम अच्छा कर रहा है कौन सा नहीं, ये काम तो कमीशन का वैसे नहीं है, क्योंकि ये तो हमारा काम तो रिपोर्ट के आधारित होता है। ये मुख्य रूप से इसको देखना तो अलग अलग मंत्रालयों का काम है, जो इनको एनजीओ को फंडिंग देते हैं उनकी मॉनिटरिंग करना उनका काम रहता है। हमारा तो सिर्फ ये है कि अगर कोई पीड़ित, क्योंकि जिसको समस्या होगी वो हमें आएगा, जो पीड़ित होगा वही हमारे पास आएगा, और इसलिए हम यहाँ पर जो क्योंकि आएगा गरीब भी आएगा, कहीं से तंग आया होकर आएगा, इसलिए कमीशन में हम किसी भी एडवोकेट को अलाउ नहीं करते, क्योंकि जब गरीब आदमी आएगा तो कोई वो एडवोकेट अफोर्ड नहीं कर सकता, और अगर बड़े बड़े एडवोकेट आ जाएंगे तो उसके आगे उनको टिकना नहीं होगा। और इसीलिए बहुत सारी चीज़ें, क्योंकि उनको देखे, और हमारा काम है कि संविधान में क्या प्रावधान है उसको देखते हुए हम पीड़ित की सहायता करते हैं, और ना तो हमारा कोई अपना हमारा रूल होता है, ना हम किसी को फाइनेंशियली फंडिंग करते हैं,
और ना ही हम कोई अपना रूल बनाते हैं। जो रूल में जो प्रावधान है उसको लागू हो, सिर्फ हमारा काम कमीशन का देखना यही है, और उसको बेहतर बनाने के लिए आप सबके सबके सहयोग, उसमें एनजीओ की भूमिका जो है महत्वपूर्ण रहती है। थैंक यू सर, थैंक यू। सो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम शुभम। शुभम, यू कैन अनम्यूट योर माइक एंड यू कैन आस्क द क्वेश्चन। थैंक यू सर। सर माय क्वेश्चन दिस, फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू थैंक यू श्री विजय सांपला सर, श्री आकाश सिकनाल सर, इन्होंने इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी दी कि हम कमीशन के काम के बारे में जान पाए। सर मेरा एक छोटा सा सवाल है, आई कम फ्रॉम वेरी रूरल एरिया, तो अभी भी हम देखते हैं कि रूरल एरियाज में कमीशन की जो वर्किंग है वो बहुत कम दिखती है, लोगों को इसकी अवेयरनेस बहुत कम होती है। तो सर आज के भारत में या फिर इमर्जिंग भारत में कमीशन का रोल क्या है, कि किस तरीके से रूरल एरियाज में भी भागीदारी को बढ़ाया जा सके या फिर लोगों को अवेयर किया जा सके कि वो अपनी परेशानी से सीधे कमीशन तक पहुंच सके। देखिए जी शुभम जी, आपका सवाल बहुत रेलिवेंट है, और ये सवाल भी मेरे भी दिमाग में, जब मैंने कमीशन में चेयरमैन का पद ग्रहण किया था तो ये मेरे, क्योंकि मैं भी खुद किसी गांव से ही आता हूँ और इस कारण के बहुत सारे लोग नहीं पहुंच कर पाते, तो आज के आधुनिक युग में ये हम गांव-गांव तक पहुंचे, इसके लिए हमने इसी वर्ष 14 अप्रैल को डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर जी के जन्म दिवस पर ही हमने पूरे देश को एक पोर्टल समर्पित किया है, और उस पोर्टल के माध्यम से कोई भी व्यक्ति कहीं से भी बैठकर अपनी समस्या उस पोर्टल पर दर्ज कर सकता है। और जब पोर्टल बनाते समय भी, चाहे मैं कॉलेज उसमें पढ़ाई में पीछे पचड़ गया, मगर आईटी सेक्टर में मेरा अपना इंटरेस्ट रहता है, और पोर्टल बनाते समय भी हमने ये ध्यान रखा कि इसमें क्या क्या कमियां होनी चाहिए जो थी बाकी दूसरों में, और सुविधा हम क्या डाल सकते हैं, इसका ध्यान भी रखा। क्योंकि आपने जितने भी कंप्लेंट वाले पोर्टल देखे होंगे उसमें कहीं भी ऑडियो या वीडियो अपनी कुछ समस्या या अपनी कोई एविडेंस नहीं डाल सकते, आपको पीडीएफ फाइल डालनी होगी या फोटोशॉप में डाल देंगे। मगर हमने जो इसमें विशेष रूप से काम किया है उसमें, इसमें आप ऑडियो से भी एविडेंस के रूप में भी, उसमें कहीं आपके पास कोई रिकॉर्डिंग हो कि आपको फलां फलां चीज़ें हुई दिखाई, वो भी आप एविडेंस के रूप में भी और कंप्लेंटेंट के रूप में भी, जैसे फोटो और अटैच फाइल और पीडीएफ फाइल तो ये तो है ही है, इसके साथ ऑडियो कंप्लेंट भी डाल सकते हैं और साथ में वीडियो भी डाल सकते हैं और वीडियो कंप्लेंट भी डाल सकते हैं, और वीडियो के साथ साथ आप वीडियो के लिए आपके पास कोई एविडेंस है, कोई मार पिटाई करते हुए, कोई गाली गलौज निकालते हुए, कोई वीडियो भी है और बहुत सारी मीडिया की क्लिपिंग भी आती है, वो भी आप उसमें डाल सकते हैं, तो ये भी एक प्रावधान किया है। अब दूसरी बात का हमने ये भी देखा है कि क्योंकि अभी हमने कमी महसूस की कि जो बहुत सारे लोगों को कंप्यूटर नेट तो चाहे हर गांव में पहुंच गया, मगर बहुत सारे को कंप्यूटर नहीं चलाना आता, हर एक के पास स्मार्टफोन नहीं हो सकता, हर एक के पास वो अलाइव नहीं, तो अभी जल्द ही हम इसको CSC जो कॉमन सर्विस सेंटर हैं, जिसे हम हमारे पंजाब में तो वो सुविधा सेंटर भी कहते हैं, आप सभी CSC कहते हैं क्यों, कॉमन सर्विस सेंटर, उसमें भी उसके नॉमिनल फीस से वो अपनी कंप्लेंट दर्ज करा पाए, ऐसी सुविधा भी हम देने जा रहे हैं, और जल्द ही हम अपना इसका ऐप भी लोड करना चाह रहे हैं ताकि हर एक तक जल्दी अप्रोच हो सके और लोग अपनी कंप्लेंट इस पर डालकर इसका जो है वो समय से और तेजी से इसका जो है लाभ भी ले सके। जी सो वी हैव वन मोर क्वेश्चन फ्रॉम श्वेता नरूली। श्वेता प्लीज अनम्यूट योर माइक। श्योर सर, थैंक यू सो मच सर एंड थैंक यू विजय सर। सर मेरा क्वेश्चन ये है कि जब से इस कमीशन को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस मिला है तब से आपके प्रोसेस में क्या डिफरेंस आया है, एंड मतलब कितना फास्ट हुआ है, कितना स्लो हुआ, और ये SC ST के अगेंस्ट जो एट्रोसिटीज होती है हमारी कंट्री में उसमें कितना बदलाव आया है उसके बाद। देखिए मैं जब से कमीशन बना है तब से इसको संवैधानिक दर्जा है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी सबसे पहले यही मान लो बनी है, और ये पहले स्ट्रक्चरल बॉडी था ऐसा नहीं है। हाँ जैसे बैकवर्ड क्लासेस का स्ट्रक्चरल बॉडी था, अभी उसको लास्ट टाइम थोड़े समय में ही पीछे उसको 2018 में शायद उसको
कॉन्स्टिट्यूशनल उसको स्टेटस मिला, मगर एससी कमीशन जब से बना है और तब से ये उसका कॉन्स्टिट्यूशनली उसके पास राइट है। हाँ, जहाँ तक आपको कितने लोगों का, क्योंकि तब से लेके अभी तक कोई इतना लंबा डाटा तो नहीं मिल सकता कि कितने लोगों को लाभ मिला। हाँ, इतना जरूर है कि एक कमीशन है, इसके ऊपर अगर नहीं करोगे तो लोग उसके पास जाएंगे और वो जाकर आपके लिए, उनके लिए न्याय की गुहार लगाएंगे तो न्याय मिलेगा। ये कहीं ना कहीं जो डिस्क्रिमिनेशन करने के से पहले लोग बहुत सारे इनके ऊपर विचार करते हैं कि भाई इसमें ये भी हो सकता है। सो इससे थोड़ा सा उस दृष्टि से बहुत यानी फर्क पड़ा है, मगर जैसे मैंने अपने पहले उद्बोधन में कहा कि बहुत सारी समस्याएं तो आज भी हैं, आज भी मानसिकता है और आज भी पढ़े लिखों में भी है, तो ऐसी समस्याएं तो चली ही रही हैं। इनके लिए कोई आगे रुक जाएंगी ऐसी कोई गारंटी भी नहीं है, मगर वो कम हो सके उसके लिए हम काम करते हैं, पहले से भी कर रहे हैं और यही आगे ना हो थोड़ा सा। तो जब ये तो हम भी जानते हैं कि रेड लाइट सभी क्रॉस करते हैं मगर वहाँ पर पुलिस खड़ी होती है तो देखकर आदमी अपने आप रुकता है कि मेरा चालान ना कट जाए। बस इसको कॉन्स्टिट्यूशनल इस बॉडी के आगे ये सबको ये लगता है कि अगर हम क्रॉस करेंगे तो चालान कट सकता है, तो इस डर से भी बहुत सारी डिस्क्रिमिनेशन कम जरूर हुई। जी चिता, टू ऐड समथिंग टू सर, सर जस्ट ओपन द नेशनल पोर्टल एंड ऑन दिस पोर्टल यू कैन गेट द स्पीडी रेमेडी आल्सो। सॉरी, जस्ट ओपन सर, आई एम जस्ट आंसरिंग टू श्वेता, sir has just opened the national portal for the speedy remedy also. Okay, okay. Yes, that is exactly my question ki process mein kya difference aaya, basically wahi the part process ki yahan bhi ye speedy remedies ho gaye hain ya. Okay, thank you so much. Thank you so much, okay, sir. Okay, sir. So one question from Radhesham. Radhesham, please unmute your mic. Sir, namaskar. Sir, mera question hai ki jo abhi West Bengal mein election hue उसके बाद काफी एट्रोसिटीज हुई और उसमें काफी एससी थे जिन पे एट्रोसिटी हुई, तो सर उसमें जो कमीशन है उसका क्या रोल रहा और क्या सर जिन्होंने किया उस पे अभी कुछ हो रहा है या नहीं हो रहा सर, क्योंकि काफी एट्रोसिटीज थी जिसपे लोग सारे एससी थे और जिसमें काफी लोगों को नुकसान हुआ, तो सर उसपे कमीशन का क्या रुख रहा सर? आप गए भी थे वो भी हमने देखा, तो उस पे सर थोड़ा सा एक बार देखिए। जब मैं इलेक्शन के बाद, आपने सबने देखा जैसा आपने सवाल किया कि बहुत सारी घटनाएं घटी, तो ये हमारे ध्यान में भी आया, तो हमने पहले तो जाने की कोशिश की तो कहीं ना कहीं हमें रोकने की भी कोशिश की, मगर बार बार रोकने के बावजूद भी हम गए। और जैसे पहले हमें ये बताया गया था कि वहाँ कुछ ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, मगर जब स्पॉट पे गए तो बहुत सारे केस हमें देखे और जितने पे भी गए और जितने हमारे सामने आए और जितने भी हमने बाद में वहाँ पे चीफ सेक्रेटरी और डीजी बुलाए थे, उनके अधिकारी जो भी बंगाल सरकार के आए थे, उनको हमने लिस्ट सौंपी और उनको सब पे काम करने के लिए कहा, और जितने पे हम स्पॉट विजिट पे गए उन सभी के ऊपर एट्रोसिटी के एफआईआर, मेरे जाने से पहले एक भी एफआईआर नहीं हुई थी। और जैसे वर्तमान जैसे जिले में भी अगर हमारे आंकड़े के मुताबिक लगभग 700 से ज़्यादा घर वहाँ से प्लान कर गए थे जिनके घरों की तोड़फोड़ हुई थी, मगर सरकारी आंकड़ों के पे उनकी सरकारी अधिकारियों की रिपोर्ट के अनुसार भी उन्होंने माना कि 301 घरों की तोड़फोड़ हुई है और उन सबको रिहैबिलिटेशन किया जाएगा, ये भी उन्होंने आश्वासन दिया है और हमें लिखित में जो है भेजा है कि हम सबके एफआईआर भी कर रहे हैं और सबको मुआवजा भी दे रहे हैं और साथ में जो उनका रिहैबिलिटेशन है वो भी जो पीओ एक्ट के अधीन है, ऐसे जैसे उनको मुआवजा तो उसको मिलना ही है, साथ में जो तोड़ फोड़ हुई उसका घर बनाना है, बहुत सारे जिनके मर्डर उनको पेंशन देना है, ऐसे सब उन कामों के लिए उन्होंने सभी ने सरकार ने हमें आश्वासन दिया है। और हमने क्योंकि लंबी लिस्ट है और इन सभी की लंबी लिस्ट के ऊपर सभी पे कार्रवाई करके उनका रिजल्ट आने में जरूर समय लगेगा, मगर हमारी जो प्रतिक्रिया उनसे जवाब जो है वो उनको देने के लिए भी कहा और उन्होंने हमें आश्वासन दिया
कि हम सबका रिहैबिलिटेशन भी करेंगे और सबको मुआवजा भी देंगे और FIR भी करेंगे और जो गुनाह किए हैं उनको जो सजा के लिए भी जो है, और बहुत सारी उन्होंने गिरफ्तारी करके हमें बताया भी है कि इन इन केसों में गिरफ्तारियां हो गई हैं। जी सो विद योर ड्यू परमिशन कैन आई टेक वन मोर क्वेश्चन? जी सो वन क्वेश्चन फ्रॉम सचिन पूनिया। सचिन प्लीज अनम्यूट योर माइक। नमस्कार विजय सफला जी एंड धन्यवाद आकाशदीप जी। मैं एक थोड़ी स्पष्टीकरण चाह रहा था। आपने वेस्ट बंगाल में बताया था कि काफ़ी सारी अनुसूचित जातियाँ थीं और मैं वहाँ पर कवर करने गया था और मैं थोड़ी देर के लिए गया था, हमारी टीम वहाँ पर काफ़ी देर के लिए थी और वहाँ पर असल में 4,000 परिवारों का पलायन हुआ जो हमने देखा था और 4,000 घर टूटे थे। मैं थोड़ी स्पष्टीकरण चाह रहा था आपसे कि ये जो अनुसूचित जाति के जो लोग थे, क्या उनमें सिर्फ सारे के सारे 100% अनुसूचित जाति थे? और दूसरा, जो उनके ऊपर जो ये जो वायलेंस किया गया था, क्या ये कौन लोग थे? क्या इसकी थोड़ी स्पष्टीकरण दे सकते हैं कि ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड था या फिर ये जाति के हिसाब से मोटिवेटेड था? थोड़ी इसके स्पष्टीकरण देंगे आप? जी, जैसा कि आपने कहा कि आपके पास आप भी गए और बहुत सारी घटनाएं देखी, और मैं यहाँ पे ये स्पष्ट कर दूं कि घटनाएं तो बहुत घटी मगर सबसे ज्यादा अनुसूचित जाति के ऊपर ही उत्पीड़न, उनका ही उत्पीड़न हुआ। ST के लोग भी वहां पर थे, उनके ऊपर भी कुछ घटनाएं घटी मगर अगर उसमें नंबर्स ऑफ एट्रोसिटी देखें या नंबर ऑफ घटनाओं की गिनती गिने तो लगभग अभी तक जो हमारे पास 4,000 से ज्यादा सिर्फ अनुसूचित जाति की ही घटनाएं आई, क्योंकि SC कमीशन का काम सिर्फ अनुसूचित जाति की समस्याओं को ही सुनता है और ST के लिए अलग कमीशन है, OBC के लिए अलग कमीशन है और बाकियों के लिए ह्यूमन राइट कमीशन में, क्योंकि ह्यूमन राइट के थोड़ा स्पष्टीकरण करेंगे कि ये वायलेंस करने वाले लोग कौन थे, उसका स्पष्टीकरण करेंगे। अभी पूरा मेरा अभी जवाब कंप्लीट नहीं हुआ, अभी तक तो मैं 4,000 की घटनाओं का ही बता रहा था कि सबसे ज्यादा किसके ऊपर, मेरा सवाल जवाब खत्म नहीं हुआ। हाँ, स्पष्टीकरण की बात जहाँ तक आपने थोड़ा जल्दी किया तो मैं ये बता दूं कि इसमें बहुत सारे केस तो पॉलिटिकल मोटिव थे, क्योंकि जब मैं कह रहा हूँ कि सरकार के अधिकारियों से मिला और उनको कहा कि भाई 1947 का जिक्र भी किया कि ऐसे मैंने सुना था और आज मैं देख रहा हूँ, तो सरकार वहाँ पर उनके कैंप लगा रही थी, यहाँ पर सत्ताधारी लोग ही ऐसा कर रहे हैं, तो इसका मतलब मेजर केस जो थे पॉलिटिकल मोटिव थे और पॉलिटिकल मोटिव के साथ साथ कुछ जो है वो बड़े लोग भी उसकी आड़ में, क्योंकि सारा केस बनाया पॉलिटिकल आड़ के बीच में और कहीं उन्होंने अपनी निजी रंजिशों को भी इसमें अपना वो निकाल कर उसका दुरुपयोग, अपना उस समय का जो कह सकते हैं घटनाएं घटी हैं, और ताकतवर हमेशा कभी जमीन पे कब्जा, ये पे कब्जा, ऐसी घटना भी घटी हैं। और मैं एक घटना, क्योंकि पॉलिटिकल मोटिव ज़्यादा है इसमें, मैं एक घटना की बता दूँ कि मुझे एक महिला, जब मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा था तो एक महिला ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी आकर मुझे बताया था कि उसका घर 4 बार टूटा। पहली बार टूटा तो वो पुलिस के पास गई, दूसरी बार टूटा जब वो वापिस आई तो फिर टूटा, फिर वो गई कि मेरे जी आप सुन नहीं रहे, उन्होंने जो अंदर फ्रिज वगैरह थी तोड़ दिया है, सब कुछ बाहर फेंक दिया है, फिर गए तो उसकी छत तोड़ दी, और फिर जब वो चौथी बार वो जाके गड़गड़ाने लगी तो पुलिस के लोग सामने आए, तो पुलिस के लोगों के सामने वो जो पूरा का पूरा स्ट्रक्चर था, मलबा भी हटा दिया गया और वो घर को मैदान बना दिया गया, और उसने वो चारों फोटो मीडिया में भी दिखाई, ये पहली बार टूटा, दूसरी बार टूटा और ये मीडिया की पोजीशन में, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं वो पॉलिटिकल मोटिव भी मेजर रूप से देखा जा सकता है। नाउ आई वुड लाइक टू कॉल ऑन डॉक्टर हरलीन कौर मैम टू गिव द वर्ड ऑफ थैंक्स। ओवर टू यू। Who has taken out time from his busy schedule and highlighted the working of National Commission, sharing his own experiences in a very, very extensive manner. Though, sir, your presence itself is enough to motivate and cherish the young minds present amongst us. Indeed, it was a pleasure to hear you. And I'm very much sure, sir, that under your able guidance, the National Commission is going to scale new heights of success in advancing socio-economic upliftments of the vulnerable sections of the society. I will be failing in my duty if I do not thank our professor in charge, Professor Raman Mittal, who has been a constant source of inspiration for all of us
for establishing raised standards of academic excellence and has always been motivational in promoting inclusive education through such much needed discourses. I would also like to take this opportunity to thank my colleague and webinar director, Mr. Akash Deep, for successfully organizing this webinar. And last but not the least, special thanks to my dear colleagues and participants for being part of this August gathering and making this event a great show. Thank you so much. Thank you, ma'am. Thank you, everyone. Now thank you so much, sir. And the meeting with the permission of our chief guest, Mr. Katrin Chah, sir. Thank you, sir. थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच एंड वी आर एक्सट्रीमली थैंकफुल टू यू, बिहोल्डन टू यू. और ये छोटा सा हमारा एक बैठक बहुत दूर तक जाएगी. हमारा एक एकेडमिक इंस्टीट्यूशन है सर, दिल्ली यूनिवर्सिटी सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी इंडिया की और हमारी लॉ फैकल्टी इंडिया की सबसे बड़ी है. ये वाला जो आपका जो आपकी इंटरेक्शन और लेक्चर है ये हम अपने यूट्यूब चैनल पर रखेंगे एंड आई एम श्योर जनरेशन ऑफ स्टूडेंट्स विल गेट मोटिवेटेड बाय दिस. थैंक यू वेरी मच सर. थैंक यू सर.